हेलो दोस्तों, वेलकम टू डेविड लकी चैनल। तो जैसे कि आपने देखा होगा लास्ट ब्लॉग में टॉपिक द्वारा अनबॉक्सिंग करने का डिसीजन कितना गलत होता है मेरा। ओनर ने ओपन कर दिया है न्यू नोवा लिट रिमूवर। दिस इज अ लिट रिमूवर, तो आप मंगा सकते हो ऑर्डर करके। आपको दिखाते हैं कैसे रिमूव होता है। लिट रिमूवर मशीन कुछ ऐसा दिखता है जो कि डायरेक्ट इलेक्ट्रिक बोर्ड से चलता है। तो गाइस ऑन हो चुका है, मिक्सर जैसा आवाज आ रहा है, देखते काम मैं बहुत फास्ट घुमा रहा था, लेकिन आपको धीरे धीरे राउंड घुमाना है तो इससे जल्दी साफ हो जाएगा। निकाल सकते हैं, दिखाइए। तो इसको ऐसे खोल के उसका कचरा बाहर कर सकते हैं। फॉर मोर वीडियोस टू सब्सक्राइब।